السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا تمام قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف بڑائی اور بزرگی اس وحدہ لا شریک کے لیے جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما ہے جس نے ہمیں اور آپ کو اس دار فانی میں پیدا فرمایا اور اس کے بعد آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام۔ محترم حضرات و خواتین، آپ کے سامنے سورہ آل عمران آیت نمبر 30 ہم نے ابھی پڑھی ہے۔ اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ اس بات کا اعلان کر دیا ہے کہ ایک دن ایسا آنے والا ہے ہر شخص کے لیے کہ اس کے سامنے جو کچھ بھی اس نے کیا ہوگا، اچھائیاں کی ہوں گی یا برائیاں کی ہوں گی، نیکیاں کی ہوں گی یا بدیاں کی ہوں گی، ساری چیزیں اس کے سامنے آ جائیں گی۔ وہ یہ نہ سمجھے اپنی دنیا کی زندگی میں کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ مخفی ہے، وہ پوشیدہ ہے، اس کو کوئی جانتا نہیں ہے، ہم نے کسی کو بتلایا نہیں ہے۔ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی چیز مخفی نہیں ہوگی، اور اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اس دن کو یاد کرو جب ہر شخص اپنی کی ہوئی کمائی ہوئی نیکیوں کو اپنے سامنے پائے گا، جس طرح سے اپنی نیکیوں کو سامنے پائے گا اسی طرح سے ظاہر سی بات ہے اپنی برائیوں کو بھی سامنے پائے گا۔ سارے نام اعمال، اعمال کا رجسٹر اس کے سامنے حاضر ہوگا، اور کوئی قطعاً اس بات کو اپنے ذہن و دماغ میں نہ لائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری کوئی چیز مخفی ہوگی یا پوشیدہ ہوگی۔ جس دن ہر آدمی اپنی نیکیوں کو اپنے سامنے پائے گا، اپنی برائیوں کو اپنے سامنے پائے گا، اس دن وہ پریشان ہو جائے گا، وہ شخص جو دنیا میں برائیاں کیا کرتا تھا، وہ شخص جو دنیا میں کتاب و سنت کو پسے پش ڈال دیتا تھا، وہ شخص جو اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کیا کرتا تھا، وہ شخص پریشان ہو جائے گا۔ محترم حضرات و خواتین، آپ جانتے ہیں کہ سال میں ایک مہینہ ایسا آتا ہے شریعت اسلامیہ نے یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مہینہ ہمیں اور آپ کو ٹرینڈ کرنے کے لیے عطا کیا ہے کہ ہمارے اندر اگر کوئی کمی آ جائے، ہمارے اندر کوئی کوتاہی آ جائے، تو اس مہینہ میں عمل کر کے ہم اپنے آپ کو ٹرینڈ کر لیں، تیار کر لیں، تاکہ 11 مہینے ہم چلتے رہیں۔ ہمیشہ کی طرح سے اس سال بھی ہم نے رمضان کا ویسے ہی انتظار کیا، اسی شدت سے انتظار کیا جیسے پہلے کیا کرتے تھے، اور رمضان آیا اور پلک جھپکتے ہی اب اگر ہم اور آپ یہ سوچیں کہ رمضان کب آیا اور کب چلا گیا تو محسوس ہی نہیں ہوتا ہے کہ کیسے آیا اور کتنا جلدی چلا گیا۔ وہ ایام جو رحمتوں کے ایام تھے، جو برکتوں کے ایام تھے، جو موسم خیر تھے، جس میں شیطان قید کر دیا جاتا ہے، جس میں جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دے، وہ ایسا مہینہ، برکتوں والا مہینہ آیا اور چلا گیا۔
हमसे और आपसे रुखसत हो गया, हमें एहसास भी नहीं हो सका। यकीनन ऐसे महीने को पाकर अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको ये महीना नसीब फरमाया, कितने ऐसे लोग थे, मर्द और औरतें, जो पिछले रमजान में जिंदा थे लेकिन इस रमजान के आने से पहले इस दुनिया से वो रुखसत हो गए। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें और आपको ये महीना इनायत फरमाया। इस महीना को पाकर कितने ऐसे खुशनसीब होंगे जिन्होंने रोजा रखा होगा, कयामुल्लैल किया होगा, तरावी की नमाज पढ़ी होगी, सदको खैरात किया होगा, कुरान की तिलावत की होगी, सिला रहमी किया होगा, वगैरह वगैरह। और ऐसे लोग जिनकी इबादतों को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल किया होगा, यकीनन वो खुशनसीब है। काश हमें ये पता चलता कि हम में से कौन है वो खुशनसीब लोग, मर्द और औरतों में से, जिनकी इबादतों को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल किया ताकि हम उनको मुबारकबादी दे सकते। लेकिन हम सब ये दुआ करें कि इलाहुल आलमीन हम में से जितने लोगों ने भी इबादतें की हैं, अल्लाह तो उनको कबूल फरमा ले। अगर उनमें कुछ कमियां रह गई हूं तो उनको दरगुजर फरमा ले। लेकिन वहीं पर वो बदनसीब भी होंगे, मर्दों में से भी और औरतों में से भी, जिन्होंने ना रोजा रखा होगा, ना नमाज पढ़ी होगी, ना जुबान की हिफाजत की होगी, ना नजरों की हिफाजत की होगी, कोई एहतमाम नहीं किया होगा। यकीनन उनके लिए अफसोस का दिन, यकीनन उनके लिए अफसोस का दिन है। यह रमजान जो आया, इससे फायदा कितने लोगों ने उठाया, कौन से लोग हैं जिन्होंने फायदा उठाया, यानी किन्होंने अपने गुनाहों से अपने आप को पाक और साफ किया, कौन से लोग हैं जिन्होंने अल्लाह तबारक व ताला को राजी किया, अल्लाह तबारक व ताला से अपने रिश्ते को मजबूत किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इरशाद फरमाया था, मन सामा रमजान ईमान व इहतिसाबन गुफिरा लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बिह, कि जिस शख्स ने रमजान का रोजा रखा ईमान के साथ, इखलास के साथ, तलब सवाब की नीयत से, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके पिछले गुनाहों को माफ कर देगा। जाहिर सी बात है, वो लोग जिन्होंने रोजे रखे हैं, जिन्होंने परेशानियां उठाई हैं, जिन्होंने अपने ईमान का सबूत दिया है, इखलास का सबूत दिया है, अल्लाह ताला के हुक्म की इताअत किया है, अल्लाह तबारक व तआला हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की रोशनी में हम ये कह सकते हैं कि इंशाअल्लाह ताला ऐसे लोगों के गुनाहों को अल्लाह तबारक व तआला माफ फरमा देगा। और यही नहीं, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो लोग जो नमाजों में खड़े होकर के आठ आठ रकात तरावियां पढ़ा करते थे, जो औरतें अपने घरों में मुसल्ले पर खड़ी होकर के तरावी की नमाज अदा कर रही थीं, उनके लिए भी बशारत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी कि मन कामा रमजाना ईमानन व इहतिसाबन गुफिरा लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बिह, कि जिसने कयामुल्लैल, जिसने तरावी की नमाज पढ़ी, जिसने रात का क़याम किया ईमान के साथ, इखलास के साथ, रिया से पाको साफ होकर, शोहरत से पाको साफ होकर, तो अल्लाह तबारक व ताला उनके पिछले गुनाहों को माफ फरमा देगा। यकीनन ऐसे लोग भी होंगे, मर्दों में से भी और औरतों में से भी। इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशखबरी दी उन मर्दों, ख्वातीन हजरात के लिए कि जिनके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन कामा लैलतुल क़द्री ईमानन व इहतिसाबन गुफिरा लहू मा तक़द्दम मिन ज़म्बिह, कि जिसने ईमान के साथ, इखलास के साथ शबे कदर को पाने की कोशिश की। शबे कदर, लैलतुल क़द्र, इज्जत वाली रात, कद्र वाली रात, जिसके बारे में अल्लाह तबारक व ताला खुद फरमाता है, लैलतुल क़द्र खैर मिन अल्फ शहर, एक रात की इबादत हजार महीनों की इबादत से कहीं ज्यादा बेहतर है। तो अल्लाह तबारक व ताला ऐसे लोगों के लिए क्या फरमाता है, इनके पिछले सारे गुनाहों को माफ फरमा देता है।
मोहतरम हजरात व ख्वातीन, ये ऑफर था किसकी तरफ से? अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। आप कहेंगे ये ऑफर तो हमेशा रहता है। जी हाँ, हमेशा रहता है, लेकिन कितने हमारे अकरबा थे, कितने हमारे रिश्तेदार थे, कितने हमारे अजीज थे, कितने हमारे अकारिब थे जो पिछले रमज़ान में थे और इस रमज़ान में जा चुके, इस ये रमज़ान उनको नहीं मिला, तो ऑफर आपके लिए हुआ या नहीं हुआ? अल्लाह ताला ने आपको मोहलत दिया या नहीं दिया? अल्लाह तबारक व तआला ने आपको वक्त दिया नहीं दिया? अगर वक्त दिया तो उससे हमने और आपने फ़ायदा उठाया या नहीं उठाया? रमज़ान को पाकर भी अगर मग़फ़िरत ना करवा पाए कोई शख्स तो वो बदनसीब होता है, वो बहुत ही बड़ा महरूम शख्स है। नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आती है कि बदबख्त है वो शख्स जिसने रमज़ान मुबारक का महीना पाया और ये महीना उससे निकल गया और वो इसमें नेक काम करके अल्लाह ताला की इबादत करके अपनी बख्शिश ना करवा सका, तो ऐसा शख्स बदनसीब है, बदबख्त। ये नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस। और यही नहीं बल्कि एक दूसरी हदीस में नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उस शख्स की नाक खाक आलूद हो, चाहे वो मर्द हो या औरत, उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसने रमज़ान पाया और अपनी बख्शिश उसने नहीं करवा ली, यानी उसमें इबादत करके। इस तरह की बहुत सारी हदीसें आती हैं। मोहतरम हजरात व ख्वातीन, हमने क्या पाया, हमने क्या किया इस रमज़ान को पाकर? अल्लाह ताला ने हमें और आपको मौका दे दिया, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको ज़िंदगी अता कर दी, लेकिन क्या हमने इस मौका से, इस वक्त से, इस ज़िंदगी से फ़ायदा उठाया? अगर उठाया तो अल्हम्दुलिल्लाह। हम हमेशा दुआ करें और याद रखना हमारे इस बात को कि नबी अकरीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 6 माह बाकी रहते थे रमज़ान के, उस वक्त से ये दुआ करना शुरू कर देते थे, ऐ अल्लाह हमें माह रमज़ान मुबारक का पाने वाला बना, दुआ करते थे। और जब रमज़ान निकल जाता था तो 6 महीना ये दुआ किया करते थे, ए अल्लाह हमारी इबादतों को कबूल फरमा, ए अल्लाह हमारे अमाल को कबूल फरमा ले, कहीं हम इस चीज़ के शिकार ना हो जाएं कि हम ये समझें कि हमने काम किया है, हमने अमल किया है, हमें तो मजदूरी मिलनी ही चाहिए। नहीं, हम अल्लाह तबारक व तआला से हमेशा ये दुआ करें कि इलाहुल आलमीन हमारे अमाल को तो कबूल फरमा ले और जो उसमें कमियां रह गई हूं तो उनको दरगुजर फरमा ले। मोहतरम हजरात व ख्वातीन, सवाल ये है कि रमज़ान से हमने क्या सीखा? ये रमज़ान ये एक मदरसा है, हर साल 1 माह के लिए यह मदरसा आता है, यह एक मदरसा है, इससे हमने और आपने क्या सीखा? हमें और आपको अल्लाह तबारक व ताला तैयार कर रहा है, ट्रेंड कर रहा है पूरे साल जिंदगी गुजारने के लिए, तो हमने और आपने इससे क्या सीखा है? याद रखें, हमने रमजान से यह सीखा है कि हर परेशानी के बाद आसानी आती है। परेशानी रमजान में होती है या नहीं होती? जो शख्स तुलुए फजर के साथ खाना पीना छोड़ देता है, वो सारी चीजें जो उसके लिए हलाल हैं सब कुछ छोड़ देता है, कब तक? जब तक अल्लाह तबारक व ताला का हुक्म है छोड़ने का, उस वक्त तक छोड़ देता है। तो परेशानी के बाद आसानी आती है, रात के बाद दिन आता है, अंधेरे के बाद उजाला आता है, मर्ज के बाद सेहतियाबी आती है। ये चीज हमने सीखा है, किससे? रमजान से हमने सीखा है। रोजेदार 13-14 घंटे तक भूख को प्यासे रहता है, खाने पीने से वो रुक जाता है, लेकिन जैसे ही मगरिब की अजान होती है, मुअज्जिन कहता है अल्लाहु अकबर, फौरन वो खाना पीना बिस्मिल्लाह करके खाना पीना शुरू कर देता है। और कहता क्या है, उस पर नाराज नहीं होता है, उस पर नाराज नहीं हो। हमने यही सीखा है रमजान से कि परेशानी आएगी, हमें उस पर नाराज नहीं होना है, हमारी आजमाइश होगी। जिस तरह से हम रोजा रहते हैं, सुबह से लेकर शाम तक भूखे प्यासे रहते हैं, जुबान हमारी खुश्क हो जाती है, गले खुश्क हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही अजान की आवाज आती है अल्लाहु अकबर, रोजेदार
बिस्मिल्लाह कहता है और जो भी मैसर है उससे इफ्तारी करता है और इफ्तारी करने के बाद कहता है ذهب الذم وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله تعالى। नाराजगी का इजहार नहीं, खुशी खुशी कहता है ए अल्लाह प्यास चली गई, ذهب الذم प्यास गई, وابتلت العروق और हमारा गला जो खुश था वो तर हो गया, वो सबत अल अजर इंशाअल्लाह ताला और अजर साबित होगा अगर अल्लाह तबारक व ताला ने चाहे। तो हमने रमजान से ये सीखा है कि परेशानी के बाद आसानी आती है। दिन भर हम भूखे प्यासे रहे लेकिन क्या मगरिब के बाद हमने खाना पीना शुरू किया या नहीं किया? एक महीना हम भूखे प्यासे रहते हैं लेकिन 11 महीने हम खाते पीते रहते हैं, नहीं खाते पीते। हर परेशानी के बाद आसानी है, इसलिए इंसान की जिंदगी में अगर छोटी मोटी कोई परेशानियां आए तो इंसान को यह सोचना चाहिए कि यह रात है और सुबह निकलने वाला वो दिन होगा, जो सुबह होगा वो दिन होगा, ये अंधेरा है और इसके बाद उजाला आने वाला है, ये मर्द है इसके बाद सेहतयाबी आने वाली है, तंदुरुस्ती आने वाली। हमने आपने ये सीखा है रमजान से। इसी तरह से रमजान से हमने सब्र करना भी सीखा है, रमजान से हमने सब्र करना भी सीखा है। रोजे ही रख लेना जरूरी काफी नहीं है, बल्कि हमें और आपको इस बात पर भी गौर करना है कि इससे क्या चीजें हमें हासिल होती हैं। जहां पर हमने ये सीखा रमजान से कि हर परेशानी के बाद आसानी आती है, वहीं पर हमने ये भी सीखा है कि सब्र करना इंसान के लिए जरूरी है, क्योंकि ये रमजान एक मदरसा होता है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों को ट्रेन करता है, तैयार करता है, क्योंकि जन्नत उसके लिए है जो अल्लाह ताला की इताअत में जो परेशानियां आती हैं उस पर सब्र करता है। यह अल्लाह ताला का हुक्म था रोजा रखना, 14 घंटा 13 घंटा 13.5 घंटा भूखा प्यासा रहना। हमने रखा, हमने सब्र किया या नहीं किया? यह सब्र करना, सब्र करने के बाद अल्लाह तबारक व ताला ने जन्नत तैयार किया है कि मैं आपको जन्नत मिलेगी लेकिन जब इस रास्ते पर चलोगे तो जब हमने सब्र किया, और इस किस चीज के लिए सब्र, किस चीज पर सब्र? रोजा रख करके प्यास लगी, भूख लगी, लेकिन हमने कोई खाया पिया नहीं, कुछ भी नहीं खाया पिया, तो अल्लाह तबारक व तआला क्या कहता है हदीसे कुदसी में कि बंदा रोजा मेरे लिए रखता है और उसका अज्र मैं ही अपने बंदे को दूंगा। यह खसूसियत है रमजान की, सब्र का महीना है, सब्र का यह मदरसा है, क्योंकि जन्नत उसके लिए है जो बलाओं और मुसीबतों के आने पर सब्र करता है। कोई भी मुसीबत आ जाती है, कोई भी परेशानी आती है, मोमिन की पहचान क्या है, मोमिन की सिफात में से क्या है? मोमिन की सिफात में से यह है कि जब कोई परेशानी आती है तो वो शख्स सब्र करता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसी चीज को सूरह बकरा 155 और 56 नंबर आयत में इरशाद फरमाया है, और हम तुम्हें आजमाएंगे कुछ खौफ और हरास और भूख के जरिए से, मालो जान और फलों की कमी के जरिए से। और सब्र करने वालों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया कि उनको खुशखबरी सुना दीजिए जन्नत की। الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون। ये वो लोग होते हैं जो मोमिन होते हैं, जब कोई मुसीबत आती है, कोई परेशानी आती है तो घबराते नहीं हैं। आजकल क्या होता है, लोग परेशानी आने के बाद ईमान का दामन छोड़ करके दूसरे दरवाजों पर भड़कना शुरू कर देते हैं, लेकिन एक मोमिन जो होता है तो सिर्फ इतना कहता इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो रमजान का जो महीना है, रमजान का ये महीना है, हमने इससे ये भी सीखा है कि कोई परेशानी आती है हमें सब्र से काम लेना है, किसी काम में हमें सब्र से काम लेना है,
हमें कोई भी अमल हो हमें वहां पर सब्र से काम लेना है। अल्लाह तबारक व तआला की इताअत में भी सब्र है। अब जो शख्स फजर की नमाज पढ़ता है तकलीफ होती है, वो सब्र कर रहा है नहीं कर रहा है? एक शख्स है ना फरमानी उसके सामने आ चुकी है, गुनाह का दरवाजा खुल चुका है, वो गुनाह अच्छे से कर सकता है, लेकिन वो सब्र से काम लेकर के उससे रुक जाता है। इस पर अज्र है कि उसने सब्र से काम लिया और ईमान के दामन को नहीं छोड़ा, उसने सब्र से काम लिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए जन्नत मुतय्यन कर रखा है। तो रमजान से हमने जहां पर यह सीखा है कि हर परेशानी के बाद आसानी आती है, वहीं पर हमने यह भी सीखा है कि हमें सब्र करने की जरूरत है। इसी तरह से रमजान से हमने यह भी सीखा कि जिस तरह से अभी मैंने आपके सामने तीन हदीसें पढ़ी, उसमें से एक हदीस मन सामा रमजान ईमानन व एहतिसाबन गफर लहु मा तकद्दम मिन ज़म्बिह, कि जिसने रोजा रखा ईमान के साथ और इखलास के साथ, तलबे सवाब की नियत से, इखलास के साथ यानी यह कि उसमें रियाकारी नहीं है, दिखावा नहीं है, ईमान उसका मजबूत है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके पिछले गुनाहों को माफ कर देता है। हमने रमजान से यह भी सीखा जिस तरह से रोजा ईमान और इखलास के साथ रखना है, इसी तरह से हमें नमाज भी ईमान और इखलास के साथ पढ़ना है, जकात भी हमें ईमान और इखलास के साथ देना है, सिला रहमी भी हमें ईमान और इखलास के साथ करनी है। सारी चीजें, सारी इबादतें, कोई भी इबादत, याद रखिएगा ये रमजान हमें ये दर्स देता है, हमें इससे सीखना है। और हमने ये सीखा है कि जब रमजान की हदीस हम पढ़ते हैं तो हदीस में आता है कि जिसने रमजान के रोजे रखे ईमान के साथ, इखलास के साथ, तो अल्लाह ताला उसके पिछले गुनाहों को माफ कर देता है। इसी तरह से हमें यह जानना चाहिए अगर हमने नमाज पढ़ी है ईमान के साथ और इखलास के साथ, तो अल्लाह ताला हमारी नमाज को इंशाअल्लाह ताला कबूल फरमाएगा और दीगर सारी इबादतों को कबूल फरमाएगा। अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, वमा उमिरु इल्ला लियअबुदुल्लाहा मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफा, और उन्हें सिर्फ यही हुक्म दिया गया था कि वो अल्लाह की इबादत करें और उसके लिए इबादत को खालिस करके, यकसू होकर के, किसी को उसमें शरीक न करें, यानी इखलास। तो हमने रमजान से यह भी सीखा है कि हमारी सारी इबादतें ईमान के साथ हों और इखलास के साथ हों। अगर इखलास कोई भी अमल हो, यहां तक कि आप तालीम ले रही हैं, तालीम ले रहे हैं और इखलास नहीं है, रियाकारी है, दिखावा है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसको कबूल नहीं कर सकता है। इसी तरह से मोहतरम हजरात व ख्वातीन, हमने रमजान से और भी बहुत सारी चीजें सीखी। हमने रमजान से यह भी सीखा, आप देखेंगे बहुत सारे लोग, बहुत मर्द और औरतें, पूरे साल उनका 11 महीने तक उनका कुरान जुजदान में बंद करके रख दिया जाता है, लेकिन जैसे रमजान आता है वो जुजदान से बाहर आता है और सुबह शाम उसकी तिलावत होने लगती है, सुबह शाम उसको पढ़ने लगते हैं लोग। हमने रमजान से यह भी सीखा कि यह कुरान जिस तरह से माह रमजान में इसकी तलावत की जाती है, जिस तरह से माह रमजान में इसको समझा जाता है, जिस तरह से माह रमजान पर इस पर गौर व फिक्र किया जाता है, इसी तरह से बाकी 11 महीनों में भी हमें करना चाहिए। उसी तरह से हमें कुरान महीने में कम से कम एक मरतबा, अगर महीने में हम एक मरतबा खत्म कर ले जाते हैं तो ये समझिए कि पूरे साल में हम 11-12 मरतबा कुरान को खत्म कर ले जाएंगे। जबकि कितने हमारे असलाफ थे 10 दिनों में, 7 दिनों में, 3 दिनों में कुरान को खत्म कर दिया करते थे। तो ये रमजान का महीना, इससे हमने ये भी सीखा कि हमें चाहिए कि रमजान, जिस तरह से हम रमजान में कुरान की तिलावत का एहतमाम करते हैं, कुरान के सुनने का एहतमाम करते हैं, हमें और आपको चाहिए कि रमजान के अलावा दिनों में भी हम इसको सुनने का, इसको पढ़ने का, इसको समझने का, इस पर अमल करने का एहतमाम करें। इसी तरह से मोहतरम हजरात व ख्वातीन, रमजान के महीने से हमने यह भी सीखा कि रमजान का रोजा जो है, जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजा ढाल है,
किस चीज से? गुनाहों से बचने के लिए। ढाल क्या चीज होती है? ढाल होती है कि जब लड़ाई होती है, एक शख्स अपने दुश्मन के मुकाबले में एक हाथ में तलवार रखता है और दूसरे हाथ में एक ढाल रखता है कि अगर वो वार करता है तो उससे हम रोकेंगे। ये रोजा ढाल था कि कोई गुनाह आने वाला हो तो उससे रुक जाए। कैसे रुक जाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपनी जुबान की हिफाजत करो, अगर तुम्हें कोई रमजान में गाली भी दे तो तुम कह दो मैं रोजे से हूं, खामोश रहो। बच गया गुनाहों से? नहीं बच गया। किसने बचाया? रोजे ने बचाया। इसी तरह से हमें हमेशा हमेशा अपनी जुबान की हिफाजत करनी चाहिए, गुनाहों से बचना चाहिए। हमारा ये ईमान ढाल बन जाएगा, हमारा ईमान ढाल बन जाएगा कि हम मोमिन हैं, हम अपनी जुबान को गलत जगह पर इस्तेमाल नहीं करेंगे, गाली गलौज नहीं करेंगे, गीबत नहीं करेंगे, चुगलखोरी नहीं करेंगे, हसद नहीं, वगैरह वगैरह। ये रमजान का महीना हमें यह भी सिखाता है कि जिस तरह से रोजा ढाल है रमजान में गुनाहों से बचने के लिए, इसी तरह से हमारा ईमान ढाल है हमेशा हमेशा गुनाहों से बचने के लिए। इसलिए आपको पता होगा कि चाहे वो इंसानों में से हो या जिन्नातों में से हो, हर शख्स के दुश्मन हुआ करते हैं, चारों तरफ उसके दुश्मन गिरे होते हैं। हमें अपने ईमान को ढाल बनाना चाहिए और इन सारी चीजों से बचने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। इसी तरह से हमने रमजान में यह भी सीखा कि नमाज के लिए खुशु और खुजू जरूरी है। कद अफलहल मोमिनून अल्लदीन हुम फी सलातिहिम खाशिउन, जो लोग अपनी नमाज में खुशु और खुजू करते हैं। रमजान में हम नमाज का एहतमाम करते हैं, बड़े इत्मीनान के साथ नमाज को पढ़ते हैं। क़याम लंबा होता है, रुकू लंबा होता है, सजदा लंबा होता है और हम बड़े खुशू और खुजू के साथ। हमें रमजान ने यह सिखाया है कि जिस तरह से हम रमजान में खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ते हैं, एक जमा और बाकायदा जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं, इसी तरह से हम और 11 महीने भी जमात के साथ नमाज पढ़ें और खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ें। नमाज क्यों पढ़ी जाती है? अल्लाह तबारक व तआला खुद ही शाद वाकिम सलात रेदे करे और मुझे याद करने के लिए नमाज कायम कीजिए। यानी जब आप अल्लाह को याद करेंगे, अल्लाह ताला का जिक्र करेंगे तो अल्लाह ताला खुद ही आपको याद आ जाएगा। इसी तरह से हमने रमजान में यह भी सीखा, जब हम सुबह से लेकर शाम तक भूखे प्यासे रहे तो हमें यह पता चला कि वो लोग जो गरीब हैं, मिस्कीन हैं, बेवा हैं, यतीम हैं, जिनके पास खाने पीने के लिए नहीं है, उनको जब भूख लगती है, प्यास लगती है तो क्या हालत उनकी होती है। हमने ये सबक भी हासिल किया रमजान के महीने से, क्योंकि हमने 13 घंटा 14 घंटा भूखा प्यासा रहा। जब हम 13-14 घंटा भूखे प्यासे रहे तो हमने गरीबों की हालत को पहचाना और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद सदको खैरात का सिलसिला शुरू हो जाता। इसी तरह से सदको खैरात ही की बात ले लीजिए, हमने रमजान के महीने से यह भी सीखा है। रमजान में हम अपने जेब में हमेशा हाथ डालते हैं और जो भी आया उसको 10 रियाल 10 रुपया 20 रुपया जो भी अल्लाह ताला ने तौफीक दी है उतना हम दे देते हैं। हमें यह सोचना चाहिए कि यह सिर्फ रमजान के महीने के लिए खास नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला ने जो नेमत हमें दी है, जब भी हमें मौका मिले और कोई गरीब मिल गया, मिस्कीन मिल गया, तो हम उसके हाथ में रख दिया। रमजान से हमने यह भी सीखा जुबान की हिफाजत करना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया? आपने इरशाद फरमाया कि ऐसा शख्स जो रोजा रखता है और वो झूठ बोलना नहीं छोड़ता, झूठ पर अमल करना नहीं छोड़ता, तो कोई जरूरी नहीं है कि सुबह से लेकर शाम तक भूखा प्यासा रहे, उससे बेहतर है खाता पीता रहे। मतलब क्या? मतलब यह है कि उसका रोजा नहीं होगा। हम और आप इसका एहतमाम करते हैं कि रमजान में अपनी जुबान की हिफाजत करते हैं। जिस तरह से हमें रमजान में रोज जुबान की हिफाजत करनी है, हमेशा हमेशा जुबान की हिफाजत करनी है, चाहे वो झूठ हो, चाहे गीबत हो, चाहे चुगली हो, कोई भी चीज हो, हमेशा हमेशा हमें अपनी जुबान की, ये रमजान ने हमें सिखाया। रमजान ने हमें यह भी सिखाया, आप देखें कितने लोग होते हैं, मर्द भी औरतें भी, फर्ज नमाज तो पढ़ते ही हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह,
वो लोग जो फर्ज नमाज बराबर पढ़, नफली नमाजें कितनी पढ़ डालते हैं रमजान के महीने में। हमें रमजान ने ये सिखाया, ट्रेंड किया एक महीना तक कि हम और दिनों में भी और 11 महीने भी हम नफली नमाजों का भी एहतमाम करें। कयामत के दिन जब कोई किसी के काम नहीं आएगा, ये नफली नमाजें वहां पर हमारे और आपके काम आए। मोहतरम हजरात व ख्वातीन, कहने का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको ये मुबारक महीना नसीब फरमाया था। हमने और आपने जिंदगी पाकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा किया, और अगर नहीं किया है तो करते रहें, और जो कुछ हमने अमल किया है उसको हम अपनी जिंदगी के लिए एक सबक बनाएं, और हमेशा हमेशा उसी तरह से हम ये समझें कि हमने रमजान से ये जो मदरसा था उस मदरसे से हमने ये चीजें हासिल की हैं कि हमें सब्र करना चाहिए, हमें परेशानी में घबराना नहीं चाहिए, हमें सिला रहमी करना चाहिए, सदको खैरात देना चाहिए, नमाज को खुशू और खुजू के साथ पढ़ना चाहिए, वगैरह वगैरह। ये सारी चीज़ें हमें और आपको रमजान के महीने से मिलती हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, इलाहल आलमीन हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इलाहल आलमीन हमारी जो भी इबादतें रही हैं, इलाहल आलमीन तो उन्हें कबूल फरमा ले, और हमें सही अकीदे पर चलकर अल्लाह अपने अपनी इबादत करने की तौफीक अता फरमा। और हमारे वो तमाम भाई बहन जिन्होंने रमज़ान को पाकर भी अपने गुनाहों को नहीं बख्शवाया है, इलाहल आलमीन उनको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।